सब्सक्राइब कीजिए स्वाद दिल्ली बाय मेहराब को और बेल आइकन दबाइए। अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए चिकन कोफ्ते। जब भी कभी हमें बड़े के गोश्त के कोफ्ते बनाने का दिल नहीं करे, चिकन ही खाने का दिल करे, तब आप ये मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। ये मैंने 700 ग्राम के करीब चिकन लिया है बोनलेस। इसमें जाएगा 100 ग्राम ऑयल रिफाइंड, 50 ग्राम चने जाएंगे इसके अंदर, एक मुट्ठी हरा धनिया, एक बड़ी प्याज जिसका हम पेस्ट तैयार करेंगे, और एक इतनी ही बड़ी प्याज हम फ्राई कर इस तरीके से कूट लेंगे। ये हमें एक थोड़ी सी 10 से 12 हरी मिर्ची इसमें जाएंगी, एक चम्मच लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच अदरक का पेस्ट, और ये हैं हमारे कुछ पाउडर मसाले जिसमें एक चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और थोड़ी सी हल्दी, और एक चम्मच के करीब ही इसमें नारियल पाउडर जाएगा। अब हम सबसे पहले इन चनों को पीस लेंगे। एक मिक्सर लेकर इन्हें बारीक फाइन पाउडर बनाना है हमें, और दूसरे बड़े जार में हम इस चिकन को बारीक कर लेंगे, और साथ में इसमें ऐड कर देंगे हम हरी मिर्चें, ताकि इसके अंदर ही अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। देखिए, चेक करते हैं अब हम इसे। ये देखिए, बहुत अच्छी तरीके से इसमें हरी मिर्चें मिक्स हो गई हैं। अब हम इसे बड़े बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे, ताकि इसमें सारे ही इंग्रेडिएंट्स अपने पाउडर मसाले डाल सकें। ये सारे पाउडर मसाले अब हम इसमें ऐड कर देंगे। इसमें ऐड करेंगे अब हम धनिया पत्ता जो हमने काट कर धोकर रखा था, और इसमें हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन डालने के बाद में अब हम जो हमने फ्राई करी एक प्याज है, उसमें से थोड़ी सी इसमें ऐड कर देंगे, तकरीबन आधी, और आधी हम अपने मसाले के लिए यानी ग्रेवी के लिए रख देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम चने का पाउडर जो हमने चने से पीस कर बनाया है, और ये रिफाइंड ऑयल 100 ग्राम जो हमने रख रखा था। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हाथ से मैश करके इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स करके मिला लेंगे। हाथ से ही मिलाएं आप, बहुत अच्छी तरीके से वॉश करके आप हाथ से मिलाएं, चम्मच से ना मिलाएं। चम्मच से ये बहुत अच्छी तरीके से मिक्स नहीं हो पाएगा। देखिए, अभी हमारा बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब हम इसको थोड़े थोड़े पीस लेकर कोफ्ते बनाएं। ये आपकी मर्ज़ी है अपनी है कि आप कोफ्ता कितना छोटा और कितना बड़ा रखना चाहेंगे। ये वाला शेप बिल्कुल परफेक्ट है, लेकिन अगर आप बड़े बनाना चाहें या छोटे बनाना चाहें, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। बस इसी तरीके से हम अपने सारे कोफ्ते एक एक करके ऐसे ही बना लेंगे। अब हमारे सारे ही कोफ्ते बन गए हैं। अब हम एक पैन में तेल गरम करने के लिए रख देंगे। तेल इतना हो कि हमारे कोफ्ते इसके अंदर डूबे नहीं, मतलब देखिए इस तरीके से ऊपर ही रहें। बहुत ज़्यादा तेल आपको इसमें नहीं डालना है, और एक एक करके देखिए सारे ही कोफ्ते इस तरीके से डाल दें। अगर आप फ्राई करना ना चाहें तो इन्हें ऐसे ही पका सकती हैं बिना फ्राई भी। अब देखिए, ये मैंने धीरे धीरे पलटने शुरू कर दिए हैं। बहुत आराम आराम से काम करें ये पलटने का। देखिए, सारे ही मैं पलट चुकी हूँ, और कितना प्यारा इसमें कलर आया है। हमें दोनों तरफ से बराबर ही फ्राई करने हैं, ताकि इनका कलर एक जैसा रहे। बस अब ये फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसकी ग्रेवी की तैयारी करते हैं। ये देखिए, कुछ मसाले हैं मेरे। अच्छी हुई फ्राई प्याज है, थोड़ा सा हरा धनिया है, एक बड़ी प्याज है जिसका हम मिक्सर में ऐसा फाइन पेस्ट बना लेंगे। ये है हमारे कुछ गरम मसाले, इसमें 2 सफ़ेद इलायची, थोड़ा दालचीनी का टुकड़ा,
थोड़ा सा ज़ीरा, 3 लौंगे, 2-3 काली मिर्चें और एक जावित्री का फूल है। अब हमारे कुछ पाउडर मसाले हैं जिसमें 1 बड़ा चम्मच है धनिया पाउडर, 1 बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी और 1 चम्मच नमक। इस तरीके से मैंने लिया है। आप नमक और मिर्च अपने स्वाद के अकॉर्डिंग ले सकती हैं। हमने जो प्याज पीस के रखी है इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट और 1 चम्मच अदरक का पेस्ट और इसमें डाल देंगे हम अपने सारे पाउडर मसाले और थोड़ा सा पानी ऐड करके इन्हें हम अच्छी तरीके से मिक्स करके थोड़ी देर फूलने के लिए रख देंगे। अब एक कढ़ाई रखकर उसे हम गरम कर लेंगे और पैन में से जो हमने कोफ्ते फ्राई करे थे उसी में से थोड़ा सा तेल तकरीबन 100 ग्राम उसे हम ऐड कर देंगे और उसे गर्म होने के बाद में उसमें ऐड करेंगे अपने सारे गरम मसाले। थोड़ी देर उन्हें भून लेंगे ताकि उनका फ्लेवर तेल में आ जाए और उसमें ऐड करेंगे हम अपनी बनाई हुई सारी मसाला और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे हम उसी बर्तन में मसाले वाले में, उसे मिलाकर इसमें हम डाल देंगे और इसे बहुत अच्छी तरीके से तेज़ आंच पर भून लेंगे। तकरीबन 8 से 10 मिनट तक हमें इसे लगातार चलाते हुए भूनना है। ये देखिए काफ़ी हद तक ये भुन चुका है, लेकिन मुझे अब भी वैसा नहीं लग रहा जैसा मुझे चाहिए, तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर और इसे भूनूंगी बहुत अच्छी तरीके से। इसकी भुनाई बहुत ज़्यादा मेन है। अगर हमने इसकी भुनाई बढ़िया कर ली तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और ज़रा सी भी हम इसकी भुनाई में कमी छोड़ देंगे तो हमारी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। बस अब हम इसमें ऐड कर देंगे तली हुई प्याज कुटी हुई जो हमने बचा कर रखी थी और इसी के साथ इसमें डाल देंगे हम कोफ्ते चलाते हुए इनमें। ये सारे कोफ्ते मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। अब 2 से 3 मिनट तक इन्हें इसी तरीके से हिला हिलाकर इन्हें भी भून लें। फिर इसमें ऐड कर देंगे हम हरा धनिया और इसमें ऐड करेंगे हम पानी 1 गिलास के करीब। ये आप जो ग्रेवी पसंद करते हो जितनी गाढ़ी उतना ही पानी इसमें ऐड करें। बहुत से लोग इसे पसंद करते हैं गाढ़ा और बहुत से शोरबे वाला, तो आप अपनी मुताबिक इसमें पानी ऐड कर सकती हैं। अब इसमें डालेंगे हम आधी चम्मच से भी कम गरम मसाला पाउडर। ये ज़रूर डालें आप, मैं इसको बताना आपको भूल गई थी तो मैं आपको फिर से बता देती हूँ कि इसमें आधी चम्मच इस टाइम पे आप गरम मसाला ज़रूर डालें। अब हम इसे थोड़ी देर ढककर पकाएंगे तकरीबन 5 से 6 मिनट तक, ताकि कोफ्तों के अंदर अच्छी तरीके से हमारा मसालों का फ्लेवर भी बैठ जाए। 6 से 7 मिनट हो गए हैं हमें इसी तरह फुल फ्लेम पे पकाते हुए। ये देखिए बिल्कुल तैयार हो चुके हैं हमारे कोफ्ते। इसकी ग्रेवी आप देखिए कि आपको कितनी पसंद है, लेकिन मुझे ये इसी तरीके से पसंद है। ये देखिए ये इतनी ही थिक मुझे पसंद आती है, तो मैं आपको कहूँगी कि आप भी इतना ही रखें। अब मैं इसमें से एक को निकाल कर आपको इसे तोड़कर भी दिखाती हूँ कि ये कितना अच्छा बना है और कितना सॉफ्ट बना है। ये देखिए ये बड़े ही आराम से बिल्कुल फोका बन चुका है। ये बहुत ही आराम से लजीज बेहतरीन और बिल्कुल सॉफ्ट, बिल्कुल इशारे से ये टूट रहा है। तो ये मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करना ना भूलिए। अल्लाह हाफिज़।